एक तोता माँ अपने नन्हे बच्चे के साथ एक ऊंचे पेड़ पर रहती थी। हर सुबह वह खाना खोजने उड़ जाती, जबकि बच्चा घोंसले में इंतजार करता। एक दिन तेज तूफान आया और बच्चा डर से रोने लगा। माँ तुरंत लौट आई और अपने पंखों से उसे ढकते हुए बोली, डर मत, मैं यहां हूं। तूफान गुजर गया और बच्चे ने सीखा कि असली सुरक्षा माँ के प्यार में होती है। उस दिन के बाद नन्हा तोता कभी नहीं डरा, क्योंकि उसे पता था कि माँ का साया दुनिया की सबसे मजबूत ढाल है।